परसों तक की खास रिपोर्ट के मुताबिक मुंबई की तरफ बेहद ही खतरनाक साइक्लोन तेजी से बढ़ रहा है। देश के सभी हिस्से से लोग भगवान के सामने मन्नत मांग रहे हैं। हाँ, एक मिनट हाँ, हाँ, जी, साइक्लोन जा रहा है दूसरी ओर। अरे नहीं नहीं, आ रहा है। ध्यान से देखिए, जा रहा है। ठीक से देखिए, वो आ रहा है। जा रहा है। आ रहा है। जा रहा है। आ रहा है। जा रहा है। बोला ना, आ रहा है। जा रहा है। जा। हाँ? फाइनली साइक्लोन चला गया। करोड़ों लोगों की धुआं से आज मैकॉय जेस्ट टेबल फैन अब तूफान को टक्कर देगा।